देवियों और सज्जनों, कदम से कदम मिलाते मार्चिंग कंटिंजेंट्स प्रवेश कर चुके हैं। किले की प्राचीर से उभरते हुए मानो एक ही धागे में पिरो दिए गए हों। मेजर जनरल सलील सेठ एक सशक्त ट्यूट सेना की परंपराओं का निर्वहन, शीर्ष अधिकारी के प्रति। इनके ठीक पीछे हमारे महामानव परमवीर चक्र एवं अशोक चक्र विजेता ऑनररी कैप्टन योगेंद्र सिंह यादव परमवीर चक्र, सूबेदार मेजर संजय कुमार परमवीर चक्र, मेजर जनरल साइरस एडी पीठावाला अशोक चक्र विशिष्ट सेवा मेडल, कर्नल डी श्रीराम कुमार अशोक चक्र, लेफ्टिनेंट कर्नल जसराम अशोक इन्फेंट्री नेतृत्व लेफ्टिनेंट शिव कुमार सिंह 19वीं बटालियन से। रेजिमेंट का मोटो देग देग फतह, शांति में समृद्धि और युद्ध में विजय। देवियों सज्जनों, आपको बता दें इस रेजिमेंट ने भारतीय सेना को 3 सेनाध्यक्ष दिए हैं। And now is the contingent of the Garhwal Rifles led by Utkarsh of 9 Garhwal Rifles. The Garhwal Rifles is a distinguished infantry regiment of Indian Army with a rich and illustrious history. It is one of the most decorated regiments with 3 Victoria Cross, 1 Ashok Chakra, 4 Mahavir Chakra, 5 Kirti Chakra, 52 Veer Chakra, 49 Shaurya Chakra and 350 Sena medals. The regiment has also earned 33 battle honours as on date. अगला मार्चिंग दस्ता बंगाल इंजीनियर ग्रुप का नेतृत्व कैप्टन रोहित कुमार मिश्रा 68 इंजीनियर रेजिमेंट के हाथों में। देवियों सज्जनों, आपको बता दें बंगाल सैपर्स प्रेसिडेंट कलर्स प्राप्त करने वाले कोर ऑफ इंजीनियर्स के पहले ग्रुप हैं। बंगाल सैपर्स ने 80 युद्ध सम्मान, 11 थीर सम्मान, 2 विक्टोरिया क्रॉस और 11 अर्जुन पुरस्कार हासिल किए हैं। And next, we have the marching contingent of the Corps of Army Air Defence, led by Lieutenant Aishwarya AG of 28 Air Defence Regiment. Defenders of the Indian sky, Army Air Defence got the autonomous status after bifurcation from the Regiment of Artillery. Motto of the Army Air Defence Corps, Akash Shatru Na Jahi, meaning annihilate the airborne enemy. देवियों और सज्जनों, सलामी मंच की तरफ अग्रसर है हमारे कमांडोज। भारतीय सेना की नवीनतम वर्दी में पैराशूट रेजिमेंट, कमान कैप्टन राहुल सिंह 5 पैरा स्पेशल फोर्सेस के हाथों में। मरून बैरे वीरता का प्रतीक, मुश्किल मिशन, जोश, जुनून और साहस के पर्याय हमारे कमांडोज 50 इंडिपेंडेंट पैराशूट ब्रिगेड। जोरदार तालियों से सम्मान प्रकट करें इन जांबाज कमांडोज का, जिनके लिए कोई मिशन मुश्किल नहीं होता। और देख सकते हैं
परेड सेकंड इन कमांड ब्रिगेडियर नवदीप सिंह सेना अध्यक्ष को सम्मान प्रकट करते हुए एक सशक्त सैल्यूट सेना की परंपराओं का निर्वहन करते हुए आप सबके सामने से गुजर रहे हैं सेरेमोनियल जिप्सी में सवार। As the parade second in command goes past the saluting dais, we can now shift our attention to the military bands. देवियों सज्जनों, संयुक्त मिलिट्री बैंड का दस्ता, इसके अंतर्गत पंजाब रेजिमेंटल सेंटर, ग्रेनेडियर रेजिमेंटल सेंटर, सिख रेजिमेंटल सेंटर, सिख लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंटल सेंटर, कुमाऊं रेजिमेंटल सेंटर और बिहार रेजिमेंटल सेंटर के म्यूजिशियंस आज की परेड में भाग ले रहे हैं। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा के धुन पर अगला दस्ता है पाइपर और ड्रम बैंड का। नेतृत्व कर रहे हैं सूबेदार मेजर मनमोहन सिंह, 1 सिग्नल ट्रेनिंग सेंटर के। इसमें शामिल जाट रेजिमेंटल सेंटर, सिख रेजिमेंटल सेंटर, सिख लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंटल सेंटर, कुमाऊं रेजिमेंटल सेंटर और 1st सिग्नल ट्रेनिंग सेंटर के पाइपर्स और ड्रमर्स। Ladies and gentlemen, the Indian Army doesn't need anything more than the inspiring tune. हमारे पैराट्रूप के लिए तैयार हेलीकॉप्टर के अंदर के खूबसूरत दृश्यों को आप तक हम पहुंचा रहे हैं और एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए जंप को अंजाम दे चुके हैं। हेलीकॉप्टर के पायलट हैं 301 एविएशन स्क्वाड्रन के मेजर राहुल शिंदे। हमारे पैराट्रूपर्स आकाश से परेड ग्राउंड की तरफ तकरीबन 200 फीट प्रति सेकंड की रफ्तार से नीचे आ रहे हैं। आपके समक्ष पुष्पक पैरामोटर टीम 50 इंडिपेंडेंट पैराशूट ब्रिगेड के नायब सूबेदार सुधाकर के नेतृत्व में 5 पैरामोटरिस्ट हैं नायब सूबेदार बीडी कोच, हवलदार अजय सिंह, हवलदार एके सिंह और नायक विजय सिंह। मधुर ओजस्वी धुनों के साथ आप देख सकते हैं किस प्रकार ये पैरामोटरिस्ट खूबसूरत कारनामों को अंजाम देते हैं। नीले आसमान के रंगों का ये शोर हमारे पैरामोटरिस्ट के लिए एक चुनौतीपूर्ण आउटडोर साहसिक गतिविधि प्रदान करता है और पैरामोटर उड़ाने के हवाई जोखिम से मानसिक शक्ति विकसित होती है। देवियों और सज्जनों, आप देख सकते हैं परेड ग्राउंड के बाएं छोर से लो फ्लाइंग करके आप सबका अभिवादन करते हमारे पैरामोटरिस्ट। हवा का रुख किसी भी ओर हो, अपनी कुशलता के साथ, बहुत खूबसूरती के साथ हमारे जांबाज विभिन्न फॉर्मेशन परेड ग्राउंड के ऊपर से लो फ्लाइंग कर रहे हैं। अब आप देखेंगे कैसे 3 पैरामोटरिस्ट परेड ग्राउंड के साइड ग्राउंड में लैंडिंग को अंजाम दे रहे हैं।
और अन्य 2 पैरामोटरिस्ट परेड ग्राउंड में लैंड करेंगे। आसमान के ऊपर बेहद खूबसूरती के साथ और इन पैरामोटरिस्ट को देखकर पक्षियों में भी एक कौतूहल ये पक्षी भी मानो आपके सम्मान को प्रतीक्षा रख और पहले पैरामोटरिस्ट जमीन की सतह को चूमने के लिए तैयार। 3, 2, 1 फीट ऑन द ग्राउंड। दूसरे पैरामोटरिस्ट भी परेड ग्राउंड के मध्य में लैंड कर रहे हैं। 3, 2, 1 फीट ऑन द ग्राउंड। बेहद खूबसूरत दृश्य। हमारे पैरामोटरिस्ट परेड ग्राउंड के मध्य में आपका अभिवादन करते हुए कैप्टन दिखांग कटारिया और जांबाज एयर डेविल्स 2 मोटरसाइकिलिस्ट के संरचना में एक दूसरे को क्रॉस करेंगे। देखने में बेहद आसान लगता है ये गेम, लेकिन इसके पीछे है वर्षों की तपस्या, मेहनत, लगन, कोऑर्डिनेशन और अपने साथियों पर भरोसा। देवी और सज्जनों, पल के झपक गई हो तो एक बार फिर से देखें। और टीम कमांडर का इशारा। देवी और सज्जनों, अगर आप स्क्रीन पर देखें तो एक अद्भुत मनोरम दृश्य का आनंद ले सकते हैं इन मोटरसाइकिल्स का। एक दूसरे को क्रॉस करते हुए बेहद खूबसूरती के साथ पैरेलल क्रॉसिंग। फिर से पैरेलल क्रॉसिंग को अंजाम देने के लिए टीम अग्रसर। टीम कैप्टन का इशारा दोनों तरफ से। देवी और सज्जनों, मोटरसाइकिल की गूंज में कहीं आपकी तालियों की गूंज कम न पड़ जाए। अगला कारनामा चेन एंड सीजर क्रॉसिंग। देवी और सज्जनों, बताना जरूरी समझते हैं कि इसी क्रॉसिंग के दौरान कोलकाता परेड ग्राउंड 13 दिसंबर 1998 को विजय दिवस के उपलक्ष्य पर प्रदर्शन के दौरान अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए नायब सरदार हनुमान सिंह आर्या ने अपने प्राणों मानो किसी कंप्यूटर की मदद से संरचित हो, लेकिन ये खेल है एक दूसरे पर भरोसे का, कोऑर्डिनेशन का। देवी और सज्जनों, अब आपके समक्ष कोर ऑफ सिग्नल्स के डे डेविल्स इंडिविजुअल फॉर्मेशन को अंजाम देंगे। इसमें सबसे पहले
जिमी फॉर्मेशन, कोर ऑफ सिग्नल्स का प्रतीक तीव्र चौकस जिमी। इसे लेकर आ रहे हैं नायक ओझा प्रतीक। सलामी मंच के समक्ष से गुजरते हुए जिमी फॉर्मेशन धरती से आसमान तक के संचार व्यवस्था को दर्शाता है। अगला फॉर्मेशन आपके समक्ष योग फॉर्मेशन, डिंपल सिंह भाटी और साथ ही 2 डेयरडेविल योगा फॉर्मेशन को अंजाम देते हुए। अगला फॉर्मेशन रिवर्स सल्यूट। आपने हर सोल्जर को सामने से सल्यूट करते हुए देखा होगा, लेकिन यह देखिए विपरीत दिशा में खड़े होकर सल्यूट करते हुए। रिवर्स टैंक फॉर्मेशन आपके समक्ष नायक प्रसाद जी द्वारा। फिक्स राइडिंग फॉर्मेशन, नायक चुपाड़े दीदी 15 फीट लैडर पर खड़े। गजब के संतुलन के साथ अगला फॉर्मेशन व्हील बैरो, साहस दर्शाता। अब आपके समक्ष अगला फॉर्मेशन सिग्नल रॉकेट, नायक सुमित यादव और सिग्नलमैन इंचार्ज व्हील बारे। बैकबोन फॉर्मेशन सेना में शारीरिक दक्षताओं को दर्शाती। कोर ऑफ सिग्नल्स जिमी फॉर्मेशन, डबल जिमी फॉर्मेशन, 2 आकृतियों को दर्शाते हुए गजब के संतुलन। अगला फॉर्मेशन थ्री मैन बैलेंसिंग राइट, गजब के संतुलन के साथ 3 डेयरडेविल्स। आपने भारतीय वायुसेना में बहुत से फाइटर प्लेन देखे होंगे, लेकिन यह देखिए कोर ऑफ सिग्नल फाइटर तीव्र गति से संचार प्रस्तुत करते हुए। सिग्नल फाइटर फॉर्मेशन। अगला फॉर्मेशन 3 मैन टैंक टॉप, क्वार्टर मास्टर हवलदार डीके कुमुदा और 2 डेयरडेविल। अगला फॉर्मेशन और देवियों और सज्जनों, अब आपके सामने एक विशेष करने जा रहे हैं महाला's बैरक। कैप्टन महाला ने इस टीम में कार्य करते हुए अपने प्राणों की आहुति दी थी और डेयर डेविल्स द्वारा मोटरसाइकिल की सीट को खाली छोड़कर उस अदृश्य सवार को सम्मान प्रकट किया जा रहा है। देवियों और सज्जनों, जोरदार तालियां कैप्टन महाला के सम्मान में। वो अदृश्य सवार आज भी इस टीम के बीच मौजूद है। एक भावभीनी श्रद्धांजलि हमारे जांबाज डेयर डेविल्स द्वारा। जग जिते ते मिलन बधाइयां, जग जिते ते मिलन बधाइयां के आया है फतेह करके सूरमा के माने है जम्मे भारतीय सेना के फ्लैग के साथ सूरमा। ये फॉर्मेशन प्रतीक है जमीन से लेकर पर्वत की चोटी तक, आसमान की ऊंचाइयों तक भारतीय सेना को ले जाने की कोशिश का। हवलदार सुजीत मंडल और 6 डेयर डेविल्स। और देवियों और सज्जनों, बहुत ही खूबसूरत फॉर्मेशन, न सिर्फ जमीन से बल्कि मोटरसाइकिल के ऊपर से जांबाज कमांडो दुश्मन के ऊपर निगरानी के साथ अपनी सुरक्षा को प्रदर्शित करते हैं। और श्रद्धांजलि फॉर्मेशन, शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए। अगला स्टंट बेहद खतरनाक सोलो लैडर। देखना है कि क्या मेजर दिशांत कटारिया इस कारनामे को अंजाम तक पहुंचा पाते हैं।
जोरदार तालियों के साथ हौसला अफजाई करें और आप देखेंगे किस खूबसूरती के साथ मेजर दिशांत कटारिया मोटरसाइकिल को संचालित कर रहे हैं। सल्यूट, सशक्त सल्यूट, सम्मान प्रदर्शित करते ओजस्वी गीतों के बीच ये जोश जुनून से भरे स्टंट आप सबको मनोरंजन की पराकाष्ठा पर पहुंचाते हुए आजा आजा जिंद शामी आने के तले, आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले। आप देख रहे हैं द मर्क्यूरी स्प्राइट, कोर ऑफ सिग्नल्स की संचार व्यवस्था को चारों दिशाओं में दर्शाते हुए आगे लेकर आ रहे हैं सीखियों में अनिल कुमार और नॉट डेयर। और अगला स्टंट है भारतीय ध्वज के साथ लोटस फॉर्मेशन, हमारे देश के राष्ट्रीय पुष्प कमल के फूल आकृति तिरंगे के साथ सूबेदार प्रताप सिंह और 10 डेयरडेविल्स। नच नच कोयलों पे रात बिताई है, अखियों की नींद मैंने फूकों से उड़ा दी, और पीली स्टंट आप समक्ष ये खतरनाक स्टंट वर्षों का अनुभव। सतत संतुलन और अभ्यास का परिणाम पीली स्टंट आपके समक्ष। नायक विशाल जीवी, नायक देसाई अति। और देवियों और सज्जनों, अब आपके समक्ष ये टीम प्रस्तुत करेगी सुसाइडल क्रॉसिंग। नाम से ही इस प्रस्तुति का पता चलता है कि मोटरसाइकिल पर चारों दिशाओं से आते हुए एक दूसरे को क्रॉस करेंगे। बेहद खतरनाक स्टंट मेजर दिशांत कटारिया और 15 जाबाज डेयरडेविल्स का दस्ता सुसाइडल क्रॉसिंग को अंजाम देने के लिए तैयार। जोरदार तालियां। बहुत मुश्किल चीज को भी वर्षों की मेहनत कितनी आसान बना देती है। ऐसा लगता है मानो बहुत आसान है, लेकिन इसमें लगता है बहुत कोऑर्डिनेशन। एक बार फिर से प्रस्तुत। हमारे जांबाज, हमारे वीर डेयरडेविल्स परेड ग्राउंड के मध्य में एक बार फिर से स्वयं को व्यवस्थित कर रहे हैं अगले कर्तव्य के लिए। एक दूसरे पर भरोसा, यही खास है इस टीम। बहुत ही खूबसूरत मुद्रा। और आप देख सकते हैं ग्राउंड की तरफ कुछ तैयारियों को लेकर आ रहे हैं। मोटरसाइकिल के ऊपर से तालियों का प्रदर्शन, शायद आपकी तालियों में कमी हो गई। देवी और सज्जनों, अब ये खतरनाक स्टंट आपके सामने। फायर जंप, ज्वालामुखी के समान आग की लपटों के बीच स्वयं और अपनी मोटरसाइकिल की परवाह न करते हुए जंप करेंगे।
और हमारे कॉमिक स्टंटबाज। देवी और सज्जनों, आप देख सकते हैं इस खूबसूरत जंप को अंजाम दिया मेजर दिशांत कटारिया ने। आपकी तालियां और आपकी आवाज ही इनको सच्चा सम्मान है। और अब टीम डेयर डेविल्स जंप को अंजाम देने की तैयारी में। टीम के बीच समन्वय और भरोसे को दर्शाता हुआ यह करतब। इस स्टंट को हम डेयर डेविल्स जंप कहते हैं, जिसे करने जा रहे हैं मेजर दिशांत कटारिया। 15 डेयर डेविल्स के ऊपर से रैंप के माध्यम से जंप को अंजाम देंगे। एक दूसरे पर भरोसा, विश्वास। इशारा। टीम कैप्टन रैंप की ओर अग्रसर, एक्सेलरेटर फुल स्पीड पर और जंप को अंजाम दिया। से जुनू तक है जाना, हर कतरा बोल रहा। छल्ला दिल दे बन के कफन जब तुरेया, तन के मौत नू वाचा मारे में थर थर कंबदे सारे। छल्ला दिल दे बन के कफन जब तुरेया, मात्र एक पैर से मोटरसाइकिल को संचालित कर रहे हैं। मारे में थर थर कंबदे सारे। बैलेंस का अद्भुत विश्व। देवी और सज्जनों, स्क्रीन्स के सामने से गुजर हमारे एक साथ मिलकर काम करने की। खतरों से हंस के खेलना, इतनी तो हमें हिम्मत। देवी और सज्जनों, ये फॉर्मेशन सूचक थी हमारे एक साथ